मेरी आज की गुफ्तगू का मौजू है खुश्क खांसी या ड्राई कफ़। जब भी खुश्क खांसी या ड्राई कफ़ होती है तो इससे नींद में बहुत ज़्यादा खलल पड़ता है और फिर थकावट महसूस होती है। ज़ाहिर सी बात है, जब इंसान पीसफुल नींद करता है तो उससे वो बहुत रिलैक्स हो जाता है, लेकिन जब नींद में खलल अंदाज़ी होगी तो वो पूरी तरह से आराम नहीं कर सकता, तो जिससे उसे थकावट महसूस होगी और गले में जलन भी महसूस होगी बार बार खांसने से। अब इसके असबाब क्या होते हैं खुश्क खांसी के? नंबर 1 है वायरस इन्फेक्शंस, नंबर 2 है एलर्जीज, नंबर 3 है जो इन्वायरमेंटल पोल्यूशंस होते हैं जैसे धुआं, हवा की आलूदगी या खुश्क हवा। ये सारी चीज़ें ड्राई कफ़ या खुश्क खांसी की वजह बनती हैं। अच्छा, इसकी इलामात तो आपको पता चली गई कि खुश्क और मुसलसल खांसी बग़ैर बलगम के अगर हो तो उसे हम खुश्क खांसी कहते हैं। अब इसमें क्या एहतियात करनी चाहिए? सबसे पहले पानी का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाए, लेकिन याद रहे कि बहुत ज़्यादा ठंडा पानी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। एलर्जी से जहाँ लोगों को पता चल जाता है कि किसी को डस्ट से एलर्जी होती है, डस्ट एलर्जी होती है, किसी को पोलन एलर्जी होती है मुख्तलिफ़ चीज़ों से, तो आदमी वैसे ही अपने बारे में ये सब अगर आगाही रखता है तो उसे बचने की कोशिश करे, उससे बचा जाए। और बाकी जहाँ तक इलाज की बात है तो होम्योपैथिक इसमें बहुत अच्छा इलाज मुहैया करती है। अगर खुश्क और तकलीफ़ खांसी जो हरकत से बढ़ रही, यानी खांसी भी हो, खुश्क हो और काफ़ी बेचैन करने वाली हो, लेकिन जैसे आप चलना शुरू करते हैं, हरकत करते हैं तो वो बढ़ती है, तो उस सूरत में सबसे बेस्ट जो रेमेडी आपको मिलेगी होम्योपैथिक में वो है, एक हमारी दवा है ब्रायोनिया। ये बहुत अच्छा काम करती है। तो इसको 30 में लिया जा सकता है दिन में कम से कम 3 बार। इसी तरह से रात के वक्त अगर खांसी बढ़ रही हो, यानी दिन में आदमी को पता नहीं चला, वो काम काज में मसरूफ़ था, रात को जैसे ही वो बिस्तर पे आके लेटा तो उसे खांसी होने शुरू हो जाए, तो उस सूरत में एक हमारी दवा है जिसे कहते हैं ड्रोसेरा। तो ये अगर 30 में ली जाए तो ये बहुत अच्छा असर दिखाती है। तो इंशाल्लाह ये 1-2 दिन के अंदर ही आदमी ठीक हो जाता है। दिन में 2-3 दफ़ा इस्तेमाल की जाए ये दवा भी। और अगर गले में जलन के साथ खुश्क खांसी हो रही हो, यानी लगता हो जैसे मिर्चें लग गई हैं या इस तरह से एहसास हो, तो एक और हमारी दवा है रियोमैक्स। ये 30 में ली जाए तो इससे ये जो सिलसिला खुश्क खांसी का है बहुत जल्द ये ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह। आप इन तीनों दवाओं को एक साथ भी ले सकते हैं, आगे पीछे करके भी ले सकते हैं। तीनों को 1 2 3 के नंबर के साथ अगर रखा जाए और हर 5-10 मिनट के बाद दूसरी दवा, फिर तीसरी दवा ली जा सकती है, और इस तरह से दिन में 3 दफ़ा तीनों दवाएं ली जा सकती हैं, तो ये सारी चीज़ें इसमें कवर हो जाएंगी। इससे एक बहुत बड़े जो आपकी परेशानी के साथ साथ जो अखराजात होते हैं उससे भी आप बच जाओगे और आपको रिलीफ मिल जाएगा। ज़ाहिर सी बात है, जब आपको रिलीफ मिलता है तो आप अच्छा खाते हो, अच्छा पीते हो, और आपके काम की जो कारकर्दगी होती है वो भी बढ़ जाती है और परेशानी भी ख़त्म हो जाती है। अभी चूँकि आजकल सर्दी का मौसम है, इसके अंदर ये मसाइल काफ़ी होते हैं, और सर्दी के अलावा भी बाज़ दफ़ा अचानक
ये जो चीज़ें मैंने आपको असबाब बताए हैं इसमें से कोई वजह हो सकती है और जिसकी वजह से ये खांसी शुरू हो जाती है। मुझे उम्मीद है कि जो लोग इस मेरी तमाम बातों पे अमल करेंगे और बताई हुई अद्वियात का इस्तेमाल उसी तरह से करेंगे तो उनको इंशाअल्लाह एक हफ़्ते के अंदर अंदर आराम आ जाएगा और वो मुश्किलात से बच जाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इंशाअल्लाह फिर हाज़िर होते हैं किसी नई वीडियो या नई बात के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।